ये वह अर्जुन अल्ट्रा 445 DI 2004 मॉडल है। 2,25,000 रुपये कीमत है। ये स्वराज 855 FE है। स्वराज 855 FE 4 स्टार ट्रैक्टर है। ये स्पीड के साथ है। 2015 मॉडल 4,85,000 रुपये कीमत मांग रखी है। छतरी है साथ में, देख सकते हो कंडीशन में है। ये स्वराज है जो 724 XM है। 2016 मॉडल है। 3,30,000 रुपये कीमत मांग रखी है। कंडीशन आप वीडियो में ले लेना। अगले वाले पिछले वाले नए टायर हैं, नई कंडीशन है। छतरी है साथ में। जो सोनालिका इंटरनेशनल DI 750 है। 2015 मॉडल है। 4,50,000 रुपये कीमत है। सोनालिका DI 750 फार्म ट्रैक 60 है। 2004 मॉडल है। 2,65,000 रुपये कीमत है इसकी। स्वराज 855 FE 2007 मॉडल है। 3,25,000 रुपये कीमत है। न्यूलैंड 3630 TX 2004 मॉडल है। 2,85,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। ये सोनालिका इंटरनेशनल DI 35 है। 2015 मॉडल है। 3,25,000 रुपये कीमत मांग रखी है इस ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक हीरो 2014 मॉडल है। 3,15,000 रुपये कीमत है। फार्म ट्रैक एक्स्ट्रा पावर 36 हीरो। अगले वाले चल रहे हैं टायर साथ में। फार्म ट्रैक हीरो वॉल्यूम ट्रैक्टर है। 2011 मॉडल है। 3,20,000 रुपये इसकी कीमत है। आइसर 485 2012 मॉडल है। 3,35,000 रुपये इसकी कीमत है। ये आइसर 485 है। फार्म ट्रैक हीरो 2013 मॉडल है। 3,15,000 रुपये कीमत मांग रही है इसकी। फार्म ट्रैक 60 2003 मॉडल है। 2,70,000 रुपये इसकी कीमत है। फार्म ट्रैक चैंपियन है भाई। 2011 मॉडल है। 3 लाख इसकी कीमत मांग रखी है भाई फार्म ट्रैक चैंपियन की। बस स्वराज है भाई। स्वराज है 724 XM 2015 मॉडल है। 2,95,000 रुपये कीमत है इस ट्रैक्टर की। फोर्ड है। फोर्ड भाई देखो, फोर्ड 82 मॉडल है। 82,000 रुपये कीमत है। फोर्ड 3600। स्वराज 855 3 स्टार 2013 मॉडल 4,35,000 रुपये कीमत है। फार्म ट्रैक 60 TVI 2015 मॉडल है। 5,25,000 रुपये इसकी कीमत मांग रखी है। ये भाई स्वराज 735 FE है। 2001 मॉडल है। 1,90,000 रुपये इसकी कीमत है। ये वह मेसी 5245 DS मेसी फर्गूसन 2016 मॉडल है। 2,17,000 रुपये इसकी कीमत है। वीडियो पसंद आए तो चैनल लाइक और शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। ये फतेहाबाद ट्रैक्टर मंडी में खड़े हैं। ट्रैक्टर रविवार को लगती है। आप लेना चाहते हैं यहाँ पर कोई भी नया पुराना ट्रैक्टर ले सकते हैं।